हम जनगणना के लिए आए हैं। हाँ सर बोलिए ना। आपके पति का नाम क्या है? दीपक कुमार। दीपक कुमार। आपका नाम? राधा कुमारी। राधा कुमारी। कई गो बाल बच्चा है? 8 गो। 8 गो। शादी का कितना दिन हुआ है? 5 साल। 5 साल। पति कहाँ रहता है? विदेश में। विदेश में। कितने दिन से पति वहाँ रहता है? 4 साल से। अच्छा, एक बात बताइए, आपके शादी का 5 साल हुआ है, 4 साल से पति बाहर रहता है, तो आपको 8 गो बच्चा कैसे हो गया? अभी ऑनलाइन के जमाना छ, रात भर से वीडियो कॉलिंग बात करे छे तो नहीं होता।